नाजरीन, जिसकी आवाज़ बैठ जाए वह सौंफ के दाने चूस ले, गला उसी वक्त खुल जाएगा। नींद में खर्राटे आने की दिक्कत हो तो सरसों के तेल के चंद कतरे नाक में डाल लो, खर्राटे नहीं आएंगे। जोड़ों में दर्द हो तो मेथी दाने का इस्तेमाल करें, फ़ायदा होगा इंशाअल्लाह। अगर आप अपने जिस्म को हमेशा चुस्त रखना चाहते हैं तो नाश्ते में एक उबला हुआ अंडा ज़रूर खा लिया करें। मछली खाने से जिस्म में खून नहीं जमता। चेहरे पर बंद गोभी का छिलका लगाकर सो जाया करो, इससे चेहरे की झुर्रियाँ ख़त्म हो जाती हैं। कान में बहुत ज़्यादा दर्द हो तो रात को कान के अंदर लहसुन का एक दाना रख कर सो जाओ, दर्द गायब हो जाएगा। खाने के फ़ौरन बाद सो जाने से अच्छा है कि भूखा सो जाओ। भूखा सो जाना ज़्यादा सेहतमंद साबित होगा। एक गिलास पानी का पीने से दिमाग 14% तेज़ी से काम करता है। चावल खाने के बाद दूध हरगिज़ ना पिएं। बालों में दूध लगाने से बालों की जड़ों को और सर की खाल को ताकत मिलती है। ज़ख्म की सूजन दूर करना है तो प्याज को जलाएं और उसमें हल्दी मिलाकर ज़ख्म पर लगाएं। जिनका मैदा ख़राब रहता हो वो आलू के पानी में इसबगोल मिलाकर रोज़ाना निहार मुँह पी लें। अगर आपके सर के बाल झड़ने लगें तो उबले हुए पानी से सर को धो लेने से बाल गिरना बंद हो जाते हैं। अगर आपको बदहज़मी की दिक्कत है तो उबले चावलों का पानी पीने से फ़ौरन बदहज़मी की दिक्कत दूर हो जाती है। अगर अपने जिस्म को हमेशा ठीक रखना है तो कभी भी पेट भरकर खाना ना खाएं। कसरत से झूठ बोलने वाले दूसरों का झूठ पकड़ने में बहुत माहिर होते हैं। जब वज़ू करना मुश्किल लगे तो ये सोचा करो कि अपने गुनाहों को धोने जा रहा हूँ। जिस बंदे को शुगर का मसला हो उसको मुसलसल ऊँटनी का दूध पिलाने से शुगर दूर हो जाती है और जल्दी आराम आ जाता है। दस्तरख्वान पर बैठो तो अपने हाथों को काबू में रखो। किसी के घर जाओ तो अपनी नज़र को काबू में रखो। किसी की महफिल में जाओ तो अपनी ज़ुबान को काबू में रखो। सूखी खांसी अगर रात को सोने ना दे तो सुबह शाम शहद का 1 चम्मच 6 दाने काली मिर्च के मिलाकर खा लें। इंशाअल्लाह खांसी में आराम मिलेगा और खांसी ख़त्म हो जाएगी। अगर दांतों में सख्त मेल जम गई हो तो कीकर का कोयला दांतों पर मल लें, फिर अच्छी तरह धो लें। दांत मोतियों की तरह चमक जाएंगे। चेहरे पर बुढ़ापा नज़र आने लगे तो अनार का जूस पियो और जैतून का तेल इस्तेमाल करो। पालक कैंसर जैसी बीमारी से बचाती है। जो लोग वज़न कम करना चाहते हैं वो पालक का इस्तेमाल ज़रूर किया करो। टांगों या जिस्म में दर्द हो तो गर्म पानी से नहाएं, इंशाअल्लाह फ़ायदा होगा। जिस्म के किसी भी हिस्से में मोच आ जाए तो उस हिस्से पर बर्फ़ के टुकड़े रगड़ें। लटकी हुई खाल और झुर्रियों के लिए अनार का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ज़रूरत से ज़्यादा सोने वाला बंदा ज़्यादा उदास रहता है। जोड़ों के दर्द के रोकने के लिए नीम के पत्तों से मालिश करें। चने और जौ की रोटी खाने से शुगर कंट्रोल में रहती है। ज़्यादा प्याज के इस्तेमाल से आपके चेहरे पर झुर्रियाँ पड़ सकती हैं। नाक की बदबू दूर करने के लिए चुटकी भर फटकरी थोड़े से पानी में शामिल करके नाक में डाल लें, बदबू दूर हो जाएगी। सर की खुश्की दूर करने के लिए नींबू का टुकड़ा सर पर मलें, खुश्की ख़त्म हो जाती है। रात को सोते वक्त अपना सर बिल्कुल भी ढाँप कर मत सोया करें। पेट की तमाम बीमारियों से निजात चाहते हो तो पुदीने के पत्ते चबाते रहा करो। शुगर के मरीज़ जौ के आटे की रोटी से या जौ के दलिया से नाश्ता करने की आदत बना लें। ताज़ा टमाटरों के ज़्यादा इस्तेमाल से लिकोरिया ठीक हो जाता है। सिंघाड़ा मर्दाना कमज़ोरी में फ़ायदेमंद है। ज़्यादा नमक का इस्तेमाल ब्लड प्रेशर बढ़ाता है। साइकिल चलाओ, टांगें मजबूत होंगी और सांस फूलने की बीमारी ख़त्म होगी। अगर खाने से पहले शहद में थोड़ी सी दालचीनी मिलाकर खा लें तो खाना जल्दी हजम हो जाता है। जिस्म के किसी भी हिस्से में दर्द हो तो अजवाइन का तेल इस्तेमाल किया करें। अजवा खजूर को गुठली समेत पीस कर खा लिया करो, सारी ज़िंदगी दिल की बीमारी नहीं होगी। शुगर वाले मरीज चुकंदर और शकरकंदी के इस्तेमाल से बचें।
सुन्नत के मुताबिक पानी पीने के बेशुमार फ़ायदे, जिनमें चंद ये हैं। दिमाग कमज़ोर नहीं होगा, गुर्दे खराब नहीं होंगे, घुटने तंदुरुस्त रहेंगे, दिल के वाल कभी बंद नहीं होंगे और रीढ़ की हड्डी मजबूत होगी। ज़्यादा खांसी आए तो सूखे मेवे खाओ, इंशाअल्लाह खांसी में फ़ायदा होगा। इमली खाने से दिमाग को ताकत मिलती है। चने की दाल खाओ, बुखार नहीं आएगा। भुने हुए चने खाया करो, ये मैदे को साफ करते हैं और मैदा साफ हो तो चेहरे पर रौनक आती है। घुटनों में दर्द हो तो जैतून का तेल लगाओ। मोटापा कम करना है तो आधा चम्मच पिसी हुई कलौंजी 1 गिलास पानी में उबाल कर सुबह शाम खाएं, वज़न कम हो जाएगा। जीरे को भून कर खाने से मुंह की बदबू दूर हो जाती है। कच्ची गाजर चबाकर खाने से चेहरे की झुर्रियाँ ख़त्म हो जाती हैं। सुबह के वक्त 1 लहसुन की डली चबाने से बढ़ा हुआ पेट कम हो जाता है। शाम के वक्त चावलों का इस्तेमाल ज़्यादा करने से पेट बढ़ जाता है। फीकी जलेबी खाने से जोड़ों के दर्द में आराम मिलता है। अगर भूख ना लगती हो तो आम का अचार खाने से भूख जल्दी लगेगी। पका हुआ अमरूद खाने से मशाने की कमज़ोरी दूर होती है। केले के छिलके को माथे पर मसलने से सर दर्द में आराम मिलता है। लहसुन पर नमक लगाकर खाने से पेट दर्द में आराम मिलता है। पानी उबाल कर पीने से बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। सेब के छिलके चबाने से बार बार पेशाब आने का मसला ख़त्म हो जाता है। मछली का सालन बनाकर खाने से दिल की बीमारी दूर होती है। पीरियड्स के दर्द में अनार का दाना खाने से दर्द में आराम मिलता है। नाजरीन, कच्ची रोटी मत खाएं, ये आपको बीमार कर सकती है। कच्चा प्याज खाओ, दिल की धड़कन बेहतर होगी। जो ख़वातीन बालों को काले और घने रखना चाहती हैं वो नहाने के बाद बालों में नारियल का तेल लगाया करें, बाल कमज़ोर नहीं होंगे। एलोवेरा में हल्दी मिलाकर चेहरे पर लगा लो, दाग दूर हो जाएंगे। ख्वाब में बस में सफ़र करते देखें तो जान लो खुशखबरी मिलने वाली है। पुदीने वाली चटनी को ज़िंदगी में शामिल कर लो, कभी थकावट महसूस नहीं होगी। नाखून जल्दी काटो, सुस्ती ख़त्म हो जाएगी। ताज़ा मूली खा लेने से सुस्ती दूर हो जाएगी। ज़्यादा ठंडे पानी से नहाने से जिस्मानी थकावट में इजाफ़ा होता है। ज़्यादा नींद आने का मसला हो तो अदरक वाला पानी पी लिया करो। शलजम कच्चा खाओ, दिमाग और नज़र तेज होगी। अगर आपको पेट का दर्द है तो पुदीने के पत्ते चबा लें। रात को वज़ू करके सोने से बरकत होती है। ज़्यादा पानी पीने वाला बंदा हमेशा ताकतवर और तवाना रहता है। ज़्यादा खाने वाला हमेशा सुस्त रहता है। ज़्यादा बोलने वाला कम अकल इंसान होता है। ज़्यादा मोटा बंदा कामचोर होता है। सूर्य रहमान को दिन में बार बार सुनने से जिस्म में कैंसर के सेल्स ख़त्म हो जाते हैं। जो लोग खड़े होकर कपड़े तब्दील करते हैं वो रिस्क की तंगी में मुब्तला रहते हैं। पाँव के बल बैठकर कोई काम ना करें, इससे आपकी नज़र पर असर पड़ेगा और नज़र कमज़ोर होती है। खड़े होकर कंघी करने वाले लोग जल्दी बूढ़े हो जाते हैं क्योंकि सीधा असर इंसान के दिमाग पर पड़ता है। पुरानी से पुरानी खांसी भी दूर करनी है तो अमरूद की राख खाएं। स्किन को नमक से मसाज करोगे तो स्किन अंदर तक साफ हो जाएगी और जिल्द की रौनक उभर आएगी। निहार मुँह अनार खाने से 10 दिन के अंदर सेहतमंद नज़र आने लगेंगे। निहार मुँह टमाटर खाकर दूध पी लेने से खून ताज़ा और साफ होता है। गाय का दूध भैंस के दूध से हल्का होता है और ये कैंसर से बचाता है और जल्दी हजम होता है। जब भी कुछ याद करने बैठें या एग्ज़ाम के दौरान पर्चा सामने आते ही भूल जाएं तो अव्वल और आखिर दुरूद इब्राहिमी के साथ सूरे अलम नशरा पढ़ लें, तमाम पढ़ा हुआ याद आ जाएगा। बाबा जी से किसी ने पूछा कि ज़िंदगी क्या है। बाबा जी ने हथेली पर थोड़ी सी खाक रखकर फूंक मारकर उड़ा दी और कहा, यही ज़िंदगी है। गन्ना चूसने से कभी जिल्द काली नहीं होती है। जिस्म की रग रग में ताकत डालनी है तो निहार मुँह एक खजूर को पीस कर बकरी के दूध में डालें और पी जाएं। केला और अंडा एक साथ कभी मत खाएं, जिस्म के लिए निहायत नुकसानदेह हो सकता है। खाने से पहले गुड़ का टुकड़ा खा लेने से
आप हमेशा जवान नज़र आएंगे।